गुड आफ्टरनून, यू आर वेलकम टू परफेक्ट चिल्ड्रन एकेडमी। नमस्कार, मैं हकीम अली सर परफेक्ट चिल्ड्रन एकेडमी पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, हार्ट के पिछले लेक्चर में हम लोगों ने बात किया था कि किस तरह से हमारा हार्ट जो है रेगुलेट होता है, किस तरह से उसमें कंडक्शन होता है, और उसमें कुछ बातें छूट गई थी जिसको आज हम लोग डील करेंगे। हम लोग देखेंगे कि टिश्यू ऑफ द हार्ट क्या है। आज ये लेक्चर काफ़ी महत्वपूर्ण है। आज इसमें हम लोग यह भी जानेंगे कि हमारा लब का साउंड कब आता है, सिस्टमिक साउंड कौन है या सिस्टोलिक साउंड कौन है, और डायस्टोलिक साउंड कौन है। जो सेमील्यूनर वाल्व हैं, क्या उनके बंद होने से आता है, या जो हमारे ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व होते हैं उनके बंद होने से आता है, या हम यह भी जानेंगे इसमें क्या आरिकल के बंद होने से आता है, आरिकल के वजह से आता है, सिस्टोल की वजह से या डायस्टोल की वजह से, या वेंट्रिकल के सिस्टोल या डायस्टोल की वजह से आता है ये लब और डब की साउंड, और कौन हाई पिच होता है, कौन लो पिच होता है। इन सारे प्रश्नों के जवाब के लिए आप लेक्चर के अंत तक बने रहिए। आप सीधे चलते हैं, हम लोग लेक्चर को आगे की तरफ बढ़ाते हैं। देखिए, टिश्यू ऑफ हार्ट में हम लोगों ने बात किया था पिछले लेक्चर में, उसमें थोड़ी सी बातें हम रिमेनिंग रह गई हैं, उसको हम आगे बढ़ाते हैं, फिर आगे चलते हैं। देखिए, इसमें हमने दो तरह के टिश्यू की बात की थी, एक नोडल टिश्यू की बात किया था और दूसरा हमने कंट्रैक्टाइल टिश्यू की बात किया था। और इसे याद करने के लिए एक शॉर्टकट टेक्निक हमने बताया था, सावन आने से आहो पुकार होती है। तो सावन का मतलब यस से नोट, ए बी का मतलब ए बी नोट, और यन से हमारा नोट हो गया। और फिर हमने कंट्रैक्टाइल टिश्यू की बात किया था, जिसमें हमने ए बी बंडल या बंडल ऑफ हिस कहा था और पुरकिंजे फाइबर कहा था। अब आइए सीधे हम चलते हैं कि ये कहां पाए जाते हैं, इनको देख लेते हैं ब्रीफली। जहां तक पहला जो हमारा यस से नोड है, आपको हमने बताया था पिछले लेक्चर में कि जो हमारा दायां आलिंद होता है ये हमारा राइट ऑरिकल है और ये हमारा लेफ्ट ऑरिकल है। हमने बताया था कि जो हमारा दायां आलिंद होता है इसके ऊपर पोर्शन में, ऊपरी साइड में यहाँ पे यस एक नोड पाई जाती है, इसे हम कहते हैं एस से नोड, साइनो आरिक्यूलर नोड। और ऐसा साइंटिस्टों का मानना है कि यस से नोड जो है साइनस जो वेनेसस होता है उसी का रूमिनेंट फॉर्म होता है, यानी शॉर्ट ये डिसअपियर होने लगता है, उसी का एक फॉर्म है। और यहीं से जो है हम जानते हैं कि हमारी हार्ट बीट यस से नोड से ही शुरुआत होती है। इसीलिए इसको एक और नाम दिया गया है पेस मेकर। याद रखिएगा, पेस मेकर यानी पेस को बनाने वाला। तो यह पेस मेकर है एस से नोड, और ये हमारे दाहिने आलिंद के ऊपरी पोर्शन में पाया जाता है। जहां तक इसके इंपल्स जनरेशन की बात है, आप देखेंगे तो इसमें 60 से लेकर के 75 इंपल्स पर मिनट की पर सेकंड की रफ्तार से इसमें यहां से जो है संचालन होता है। और हम जानते हैं कि यह पेस मेकर है। यहां से जब संचालन होता है, यानी हमारा हार्ट आप जानते हैं कि मायोजेनिक होता है बर्ड्स का और मैमल का, तो ये मायोजेनिक हार्ट्स यहाँ से इसकी तरंगे स्टार्ट होती हैं। तो डायरेक्ट अगर यही सारा काम करने लगे तो प्रॉब्लम क्रिएट होगी। इसलिए एक और नोड पाई जाती है, ये यहाँ पे पाई जाती है, यह भी दाएं आलिंद में ही पाई जाती है। हम जानते हैं कि अभी दाएं आलिंद में पाई जाती है। फर्क इतना है कि यह लोअर साइड में होती है, और जो हमारा वेंट्रिकल है और जो आर्टिकल है, वेंट्रिकल और आर्टिकल के ज्वाइंट पर के पास पाई जाती है। तो इसीलिए इसको आरिकुलर वेंट्रिकुलर सेप्टम के पास पाया जाता है। इसको हम कहते हैं एवी नोड, आरिकुलर वेंट्रिकुलर नोड। यह एवी नोड क्या करती है, यह जितनी क्षमता या डिलीवर करता है इसको या ऑब्टेन करती है, रिसीव करती है, और रिसीव करने के बाद यह पेस को सेट करती है। इसीलिए इसको पेस सेटर भी कहा जाता है। याद रखिएगा, पेस सेटर, इसको कहते हैं पेस सेटर। एक बात और ही बताता चलूं कि ये जो पेस मेकर होता है इसकी क्षमता 100 इंपल्स पर सेकंड तक की होती है, लेकिन इस पे कंट्रोल होता है वेगस नर्व का। अगर वेगस नर्व कंट्रोल इस पे ना करें तो ये इतना स्पीड से चलेगा कि फिर प्रॉब्लम क्रिएट होगी। जैसे एक छोटा बच्चा, अगर उसको कंट्रोलिंग आप नहीं देंगे तो मोटरसाइकिल पाएगा तो 60-75 के बजाय 100 उड़ा देगा, तो फिर वो उड़ भी जाएगा। तो वही कहानी यहाँ है। इसीलिए इसके कंट्रोल के लिए वेगस नर्व होती हैं जो इसको कंट्रोल करती हैं, और ये इसको जब इंपल्स भेजता है तो यह इंपल्स इसके पास आता है, और ये जब इंपल्स एवी
नोड के पास आता है जिसे हम पेस सेटर के नाम से जानते हैं। यह इसकी जो क्षमता होती है आप देखेंगे कि 40 से लेकर के 65 इंपल्स पर सेकंड के हिसाब से इसकी क्षमता होती है। और ये अब क्या करता है, यहाँ से अब इलेक्ट्रिसिटी यहाँ से जनरेट होती है और ये बाएं आलिंद में, बाएं नीले में और इधर भी जाना है। अब ये इंपल्स कैसे हार्ट को जाएगी, एक सोचने वाली बात है। अब देखें, आप जानते हैं कि यहाँ पे ये आरिक्यूलर, वेंट्रिकुलर और आरिक्यूल के बीच में यहाँ भी सेप्टम होता है, यहाँ भी सेंटर ऑफ सेप्टम होता है। यहाँ कई तरह के टिश्यू होते हैं जो इसको कंडक्शन में इंसुलेशन का काम करते हैं। तो इसीलिए कैसे इसमें पूरा कंडक्शन हो, इसके लिए एक अलग से अब ये देता है, इसको हम लोगों ने बंडल ऑफ हिस कहा। यहाँ पे बंडल ऑफ हिस पाई जाती है। इस बंडल ऑफ हिस से ये तरंगे यहाँ जब आती हैं तो ये यहाँ से अब ये निकल के आती हैं, ये वेंट्रिकल के चारों तरफ ये फाइब्रस जो है ये ऐसे फैल जाती हैं और फैल करके ये इनको तरंगे सेंड कर देती हैं। इस तरह से हमारा बंडल ऑफ हिस और पुरकिंजे फाइबर के माध्यम से इस हार्ट के अंदर जो जनरेट हुआ है इलेक्ट्रिसिटी का वो कंडक्शन हो जाता है और हमारा हार्ट जो है काम करने लगता है। तो ये कुछ बातें रहीं टिश्यू ऑफ हार्ट के बारे में। तो पेस सेटर क्या है, पेस मेकर क्या है, इस बात को आप समझ गए होंगे। और कई एक बात और यहाँ बताता चलूँ कि जब कुछ लोगों का ये एसए नोड खराब हो जाता है, इसमें डिस्टरबेंस आ जाता है, तो हमारा हार्ट जो है रिदमिकली नहीं बीट करता है, रिदमिसिटी उसकी डिस्टर्ब हो जाती है, लो हो जाती है, तो ब्लड सही ढंग से फ्लो नहीं हो पाता है। तो इससे बचने के लिए, उस बीमारी से बचने के लिए एक मशीन लगाई जाती है जिसे हम आर्टिफिशियल पेस मेकर के नाम से भी जानते हैं। तो ये सब थोड़ी बातें रहीं हमारी टिश्यू ऑफ द हार्ट के बारे में। आज हम लोग जो मेन बात करने वाले हैं इस लेक्चर में, हम ये देखेंगे कि हमारे हार्ट के अंदर ब्लड कैसे फ्लो होता है और किस तरह से ये सेमी लूनर वाल्व और बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वाल्व किस तरह से ओपन या क्लोज होते हैं और उनकी महत्ता क्या है, इस बात को इस लेक्चर के तहत हम लोग जानेंगे। और फर्स्ट साउंड कब अपीयर होता है और सेकंड साउंड कब अपीयर होता है, इन सारी बातों को भी इस लेक्चर के माध्यम से हम लोग जानेंगे। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आज हम लोग बात करेंगे कार्डियक साइकिल की। कार्डियक साइकिल यानी जो हमारा हार्ट है, जो बीट उसकी हो रही है, उसकी साइकिल कितने समय में पूरा होती है, उसकी अवधि क्या है। तो देखिए, ये कार्डियक साइकिल है क्या चीज। कार्डियक साइकिल यानी हमारे ऑरिकल, वेंट्रिकल के सिस्टोल और डायस्टोल दोनों के जो कॉम्बिनेशन में जो टाइम लगता है वही हमारा कार्डियक साइकिल है। और कार्डियक साइकिल में आपको एक बात यहां बता दूं कि कार्डियक साइकिल हमारे हार्ट बीट का इनवर्स होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू हार्ट बीट। तो कार्डियक साइकिल को अगर हम देखना चाहें तो कार्डियक साइकिल इक्वल टू 1/, हार्ट बीट पर मिनट। तो जनरली ऐसे माना जाता है कि हमारा हार्ट जो है 72 से 75 बार धड़कता है। तो अगर हम कार्डियक साइकिल का ड्यूरेशन निकालें तो हमें क्या मिलेगा, 1/, हार्ट बीट, यानी सपोज कर लीजिए 75 बार धड़क रहा है और ये 60, तो आप जानते हैं कि ये ऊपर चला जाएगा मैथमेटिकल फार्मूले के अनुसार, तो ये हो जाएगा 60/75। इसको हम कट करेंगे तो 0.8, 8 पे 40 से 0 हासिल 4, 8 से 56 4, 60, 0.8 सेकेंड। ये बात ध्यान रखिएगा। तो हमारा कार्डियक साइकिल का ड्यूरेशन क्या हो गया, 0.8 सेकेंड। ये याद रखिएगा, ये आंकड़े पूछे जाते हैं। 0.8 सेकेंड इज द ड्यूरेशन ऑफ आवर कार्डियक साइकिल। इसी कार्डियक साइकिल के अंदर यानी 0.8 सेकेंड में ही सारी बातें घटित होनी हैं। इसमें हम लोग देखेंगे कि किस तरह से सिस्टोल होता है, किस तरह से डायस्टोल होता है। आइए हम आगे बढ़ते हैं इसको लेकर के। अब हम लोग इस कार्डियक साइकिल को देख लेते हैं कि देखिए
ये कार्डियक साइकिल अभी हम लोगों ने देखा, कार्डियक साइकिल, कार्डियक साइकिल का जो ड्यूरेशन रहा वो 0.8 सेकंड का रहा। अब ये कार्डियक साइकिल का जो ड्यूरेशन है वो 0.8 सेकंड का है। इसी में सारी घटनाएं घटित होनी है। अब हम लोग सबसे पहले इसमें जो इवेंट होते हैं वो 4 चीजें इवेंट होती हैं, लेकिन इसको 3 चीजों में हम समेटने की कोशिश कर रहे हैं। एट्रियल डायस्टोल, एट्रियल एंड वेंट्रिकल डायस्टोल की बात करते हैं हम सबसे पहले। डायस्टोल देखिए, एट्रियल एंड वेंट्रिकल जो डायस्टोल होता है, इसी डायस्टोल के अंदर एक तरह से हमारा हार्ट जो है आराम करता है। तो ये देखें, इसकी जो ड्यूरेशन होती है वो 0.4 सेकंड की होती है। याद रखिएगा, ये आंकड़े पूछे जाते हैं, 0.4 सेकंड की। अब जो दूसरी घटना होनी है वो है एट्रियल सिस्टोल को देखते हैं हम लोग। सिस्टोल, एट्रियल सिस्टोल का जो टाइम होगा वो 0.1 सेकंड का होता है। अब हम लोग एट्रियल सिस्टोल देख लिए, तो एट्रियल, अब हम देखते हैं वेंट्रिकल सिस्टोल। तो देखेंगे यह 0.3 का होता है। इससे थोड़ा ज्यादा समय लगता है, क्योंकि आने में कम समय लगता है और जाने में ज्यादा समय लगता है। और हाँ, यहीं पे हम एट्रियल डायस्टोल की बात करें तो ये हमारा क्या हो जाएगा, क्योंकि दोनों मिल करके, सिस्टोल और डायस्टोल मिल करके ही जो है 0.8 होना चाहिए, तो 0.7 हो जाएगा। और इस तरह से हम वेंट्रिकल डायस्टोल की बात करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, 0.5 सेकंड। तो आप दोनों को काउंट करेंगे तो ये एट्रियल सिस्टोल और डायस्टोल का 0.8 हो जाएगा और यह भी 0.8 सेकंड हो जाएगा। तो ये रहा हमारा एट्रियल एंड वेंट्रिकुलर डायस्टोल की जो कहानी है। ये सबसे ज्यादा टाइम इसमें लग रहा है। आप देख रहे हैं, इसी में हमारे हार्ट को आराम करना है। अभी हम लोग इसको देखते हैं कि कैसे इसमें क्या होता है। फिर हमने एट्रियल सिस्टोल की बात किया है 0.1 सेकंड की, और डायस्टोल की बात किया है 0.7 सेकंड की, और वेंट्रिकल सिस्टोल। तो कई बार इसमें सवाल बना दिए जाते हैं कि आप बताइए कि एट्रियल सिस्टोल मान लीजिए, सपोज कर लीजिए दे दिया, और वेंट्रिकल सिस्टोल दे दिया, तो आपसे पूछ दिया कि एट्रियल डायस्टोल बताओ। तो इसी फार्मूले से आप निकाल सकते हैं। सपोज कर लीजिए हमको एट्रियल सिस्टोल दिया है 0.1 सेकंड का, और पूछ दिया उसने कि एट्रियल डायस्टोल बताइए कितना होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग जानते हैं कि जब हमको एट्रियल डायस्टोल निकालना होगा, तो जब एट्रियल डायस्टोल मतलब जो हमारा आलिंद है वह जब सिकुड़ेगा, मतलब डायस्टोल का मतलब जब ये आराम करेगा, फैला रहेगा, तो इसका मतलब इसका सिस्टोल होगा। ठीक है, तो यानी हो गया एट्रियल डायस्टोल होगा तो हमारा वेंट्रिकल सिस्टोल होगा, और प्लस ज्वाइंट डायस्टोल की बात हम करेंगे। तो अभी हमने वेंट्रिकल जो सिस्टोल की कहानी देखी वो 0.3 की रही, और ज्वाइंट डायस्टोल हमने देखा कि देखिए 0.4 की बात रही। तो फिर आप देख रहे हैं कि 0.7 आ गया कि नहीं आ गया। देखिए, तो इस तरह से आप एट्रियल सिस्टोल अगर दिया है तो एट्रियल डायस्टोल भी निकाल सकते हैं। इसी तरह से अगर मान लीजिए वेंट्रिकल सिस्टोल आपको दे दिया, सवाल बना दिया, इस पे वेंट्रिकल सिस्टोल दे दिया और कहा कि बताओ 0.3 है, तो तू बताओ भाई कि वेंट्रिकल डायस्टोल कितना होगा। तो आप क्या करेंगे, यही बात है कि जब हमारा वेंट्रिकल जो हमारा नीले रिलैक्स स्टेज में होगा, जब ये आराम कर रहा होगा, तो ये क्या कर रहा होगा भाई, ये डायस्टोल सिस्टोल हो रहा होगा। तो यानी हमारा हो गया एट्रियल सिस्टोल की कहानी हो गई, और प्लस ज्वाइंट डायस्टोल तो सब में रहता ही रहता है। तो एट्रियल सिस्टोल अभी हम लोग देख रहे हैं कि एट्रियल सिस्टोल कितना है, 0.1 है, और डायस्टोल हम लोग जान ही रहे हैं कि 0.4 होता है। और इसको आप जोड़िए, 4 1 5, देखिए फिर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो इस तरह से आपको किसी तरह से भी सवाल पूछे तो आप एट्रियल सिस्टोल, एट्रियल डायस्टोल कुछ भी आप निकाल के दिखा सकते हैं। तो हमारे समझ से ये बातें आपको एट्रियल सिस्टोल, एट्रियल डायस्टोल
कितना सेकंड क्या होता है और कैसे हम इसको निकाल सकते हैं आप समझ गए होंगे। अब आगे हम चलते हैं, इसको थोड़ा सा और एक चार्ट के माध्यम से भी देखते हैं। आइए देखते हैं इसको। जैसे मान लीजिए इसको हम लोग चाहे तो एक पाई चार्ट बना के भी इसको दिखा सकते हैं। ये देखिए, ये पाई चार्ट है हमारा, सपोज कर लीजिए पाई चार्ट है, और इस पाई चार्ट में हम क्या देख रहे हैं, जो ज्वाइंट डायस्टोल है वो सबसे ज्यादा है। यहां देखिए, ये देख रहे हैं 8 में ये अकेला है 0.4, और यहां पे आप देख रहे हैं कि 0.1, और ये हमारा रिमेनिंग जो पोर्शन है 0.3। तो ये क्या हो गया, ज्वाइंट डायस्टोल है। यानी इसी में हमारे हार्ट के आलिंद को, नीलय को, चाहे वो दोनों आलिंद की कहानी हो चाहे दोनों नीलों की कहानी हो, इन्हें क्या करना है, आराम करना है। यहां पे हमारा सिस्टोल होगा तो एक डायस्टोल में रहेगा, एक डायस्टोल होगा तो सिस्टोल में होगा, क्योंकि डायस्टोल और सिस्टोल दोनों एक ही साथ नहीं होना चाहिए। सिस्टोल का मतलब संकुचन, सिकुड़ना, और डायस्टोल का मतलब फैलना। ये बात याद रखिएगा। तो ये हम देख रहे हैं कि हमारा ये डायस्टोल है, ये जॉइंट डायस्टोल है, इसी में एट्रियम और वेंट्रिकल दोनों का डायस्टोल शामिल है। और ये जो हम पॉइंट ये देख रहे हैं 0.1, ये हमारा क्या है भाई, ये है एट्रियल सिस्टोल। यहां हमारा एट्रियल सिस्टोल की बात हो रही है 0.1 सेकंड, और ये हमारा क्या है, वेंट्रिकल सिस्टोल, वेंट्रिकल सिस्टोल। तो देख रहे हैं आना कम समय लग रहा है, जाने में ज्यादा समय लग रहा है। इसको एक और तरह से हम समझ सकते हैं, देखिए कैसे, इस तरह से हम भी समझ सकते हैं। देखिए, जैसे हमने सपोज कर लिया, यहां ध्यान दीजिए, हमने यहां ले लिया भाई एट्रियम ले लिया, और यहां वेंट्रिकल ले लिया, और यहां हम ले रहे हैं सेकंड। देखिएगा, तो इस तरह से भी हम 8 सेकंड की बात कहानी है, 8 सेकंड लेते हैं, 2 3 4 5 6 7 8। अब देखिए 1 1 1 1 1 1 1.1 की बात मैं कर रहा हूं, 0.1। अब देखिए क्या होगा, अभी हम लोग देखा कि ज्वाइंट था ये 4, तो कर दीजिए भाई 4 कर दीजिए 4, और यहां क्या होगा, अब हमारा एट्रियम का सिस्टोल होगा तो वेंट्रिकल का क्या होगा, डायस्टोल होगा, और इसी को पलट देना है, डी डी और डी कह रहे हैं, डी इधर आ जाएगा, यस इधर आ जाएगा, फिर आपका डी इधर आ जाएगा, यस इधर आ जाएगा, फिर डी इधर आ जाएगा, फिर यस इधर आ जाएगा। तो इस तरह से आप क्या देख रहे हो, इसमें आप देखिए, ध्यान से देखिए क्या हो रहा है। यहां हम क्या देख रहे हैं, ये जो 4 मिनट है, यहां ध्यान से देखिए, 1 2 3 4, ये जो 4 मिनट, ये 4 सेकंड जो हमको दिखाई दे रहे हैं, ये क्या है, ये है जॉइंट डायस्टोल। क्या हो गया ये, जॉइंट डायस्टोल, जॉइंट डायस्टोल। इसमें क्या हो रहा है, हमारा आर्टिकल और वेंट्रिकल दोनों आराम कर रहे हैं इसी 4 सेकंड में, 1 2 3 4, इसी 4 सेकंड में इनका आराम हो रहा है। ठीक, तो अगर हम इसको अभी अलग से देखें तो देखिए, सबसे पहले में एट्रियम का निकालते हैं, सिस्टोल को निकालते हैं। जैसे एट्रियल सिस्टोल की बात मैं करूं इससे, तो आप क्या निकालोगे भाई, सिस्टोल। देखो एट्रियल सिस्टोल कितना दिख रहा है, आप देखिए यहाँ पे एक बार, देख रहे हैं, ये एट्रियल सिस्टोल, जब ये सिस्टोल कर रहा है तो हमारा वेंट्रिकल डायस्टोल की कंडीशन में है, यानी एट्रियल सिस्टोल कितना आया, 0.1 सेकंड। ठीक, चलो अब देखें, एट्रियल सिस्टोल की तो कहानी 0.1 सेकंड की हो गई। अब हम एट्रियल डायस्टोल यहीं पे ले लेते हैं, ताकि एट्रियल डायस्टोल की कहानी हम अगर यहाँ पे कहें तो आप देखिए एट्रियल का डायस्टोल क्या हो रहा है, 1 2 3 4 5 6 7 आ रहा है कि नहीं आ रहा है। एट्रियल का डायस्टोल हमारा क्या होगा, 0.7 सेकंड। तो आप देख रहे हैं दोनों को मिला के 0.8 आ गया फिर से। अब हम चलते हैं वेंट्रिकल सिस्टोल की बात करते हैं, वेंट्रिकल सिस्टोल। चलो भाई, वेंट्रिकल सिस्टोल देखिए हमारा, यहां पे आप देख रहे हैं कि 1 2 3 सेकंड हुआ, 0.3 सेकंड वेंट्रिकल सिस्टोल का हो गया हमारा। अब देखें यहीं पे वेंट्रिकल डायस्टोल की जब हम दास्तान करेंगे तो हमारा देखिए वेंट्रिकल डायस्टोल क्या हो रहा है, 1 2 3 4 5 आ रहा है कि नहीं, 5.5। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि 0.8 सेकंड। तो हमारा एट्रियल सिस्टोल की बात हो या एट्रियल डायस्टोल की बात हो, ये पूरा इस तरह से आ जाता है।
तो इसमें हम अगर इसको काउंट करना चाहें तो हम देख रहे हैं कि एट्रियल सिस्टोल हमारा एट्रियल सिस्टोल 0.1 आया है, वेंट्रिकल सिस्टोल 0.3 आया है, एट्रियल डायस्टोल 0.7 आया है और वेंट्रिकल डायस्टोल 0.5 आया है। तो इस तरह से भी आप याद कर सकते हैं, चाहे इस तरह से याद कर सकते हैं। अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो ये बातें हमारे समझ से आपके समझ में आ गई होंगी। अभी हमने बात की कि 4 घटनाएं हमारे हार्ट के अंदर संपादित होती हैं, तो जिसमें अब उन बातों को हम लोग आइए देखते हैं और हम यह भी जानेंगे कि ये हमारा साउंड कब उत्पन्न होता है और कैसे उत्पन्न होता है। आइए देखते हैं। देखें, इसके पहले अभी हम लोगों ने जो बात की थी, ये हमारा है राइट ऑरिकल और ये हमारा है राइट वेंट्रिकल, यानी दायां आलिंद और दायां निलय, और ये हमारा हुआ बायां आलिंद और बायां नीलय। ये बात आप समझ रहे हैं। अब देखिए, इसके पहले लेक्चर में हम लोगों ने बात की थी कि ये जो हमारा दायां आलिंद है, इसके अंदर 3 जगह से रुधिर आ रहा है। और वो कैसा रुधिर है भाई? वो कैसा ब्लड है? डीओबी है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। एक ब्लड हम लोगों ने देखा था कहां से आ रहा है? यहां से, सुपीरियर वेना केवा के माध्यम से हम लोगों ने बातें की थी। ये हमारा है सुपीरियर वेना केवा। और अब जैसे हमारे सर से है, तो इसमें यह भी हमने आपको बताया था कि सुपीरियर वेना केवा है, इसलिए यहां पे कोई दिक्कत नहीं होती है, इसमें कोई वाल्व नहीं पाया जाता है। तो सुपीरियर वेना केवा हो गई। चलो भाई, सुपीरियर वेना केवा या इसी को प्री केवा भी कहते हैं, आप जानते हो। और दूसरी हमने बात किया था इंफीरियर वेना केवा की बात किया था। यहां से ये ब्लड पूरे बॉडी के पार्ट से लेकर के आती है और इसी दाएं आलिंद के अंदर यह ब्लड भी आता है, जिसे हम इंफीरियर वेना केवा कहते हैं या पोस्ट वेना केवा कहते हैं। और हमने आपको बताया था पिछले लेक्चर में कि इसके अंदर कपाट पाए जाते हैं। ये वेन है, इसमें कपाट है और इसमें कपाट नहीं है। और तीसरी बात हमने आपको बताया था पिछले लेक्चर में कि इस पूरे हार्ट से जो है, हार्ट के जो टिश्यू हैं उनका जो वो ऑक्सीजन का कंजम्पशन कर रहे हैं, उनसे भी हमारा इसके अंदर कोरोनरी जो वेन है, कोरोनरी, उससे भी इसके अंदर ब्लड आता है और जहां से ओपनिंग होती है इसको कोरोनरी साइनस कहते हैं, आप जानते ही हो। तो ये 3 जगह से हमारे ऑरिकल के अंदर ब्लड आ गया। ये डीओबी है, आप जान रहे हो। अब देखिए क्या होता है जब यह डीऑक्सीजनेटेड ब्लड दाएं आलिंद में प्रवेश करता है। तो पिछली बार मैंने बताया था कि इस दाएं आलिंद के अंदर कपाट पाए जाते हैं, ये वाल्व पाए जाते हैं, जिसको हम दाएं में हमने आपको बताया था कि ये ट्राइकस्पिड वाल्व होते हैं। याद रखिएगा, ट्राइकस्पिड, ट्राइकस्पिड वाल्व की बात हमने किया था। और बाएं नीले में यहां भी वाल्व पाए जाते हैं, लेकिन ये वाल्व कैसे होते हैं? बाइकस्पिड होते हैं। और हमने टेक्निक बताया था आपको, बायां से बाई याद रख लीजिएगा, ये बाइकस्पिड वाल्व है। ठीक, अब ध्यान से समझिए, इसके अंदर जब हमारा ब्लड आया है, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, और इसके अंदर जब ब्लड भरने लगता है तो होता क्या है, ये वन वे होते हैं, ऐसे ही ये ओपन हो जाते हैं। जब इस पे प्रेशर मतलब ब्लड का भरना होता है, जब इसमें ब्लड भर जाता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, तो जब ये भर जाता है तो अब क्या होगा, ये दीवार तो यहां लगी हुई है, वाल तो लगी हुई है, अब ये क्या करते हैं, इनका सिस्टोल होता है, दाएं आलिंद का सिस्टोल होता है। सिस्टोल का मतलब सिकुड़ना, कंस्ट्रक्शन, सिकुड़ते हैं ये। तो जब सिकुड़ते हैं यानी पिचकते हैं तो क्या होगा, ये पिचकेगा, तो अब ये जो वाल्व है बाइकस्पिड वाल्व, ये क्या होंगे भाई, ये खुल जाते हैं। और खुल जाते हैं और आसानी से ब्लड जो है दाएं नीले में ये ब्लड प्रवेश कर जाता है। यहां देखिए, ये दाएं नीले में ये ब्लड प्रवेश कर गया। अब देखिए, जब ये जैसे ही पिचक रहा है तो ये ब्लड इसके अंदर आ गया। अब इसके अंदर और भी संरचनाएं हमने आपको बताई थी। यहां पे बताया था कि हार्ट की मसल जो हमारी होती है, इस तरह से स्मूथ नहीं होती है, बल्कि उबड़-खाबड़ होती है। और उसमें हमने आपको बताया था कि यहाँ पे कुछ ऐसी मसल होती है जो इस तरह से होती हैं, जो थोड़ा बड़ी होती हैं और एक छोटी होती हैं। इस बड़ी मसल को हमने आपको बताया था कि पैपिलरी मसल, ये पापा है इनका, पैपिलरी मसल।
पैपिलरी मसल की कहानी हमने आपको बताया था, और ये जो है इसको हमने बताया था कॉलुमनर कॉर्ने, कॉलुमनर कॉर्ने। और ये थ्रेड जैसी स्ट्रक्चर जो पैपिलरी मसल से निकल करके इस बाइकस्पिड वाल्व को, और यहाँ भी होगा बाइकस्पिड वाल्व को, यानी बाएं आलिंद में जो बाइकस्पिड वाल्व पाया जा रहा है उसको, और दाएं में जो ट्राइकस्पिड वाल्व पाया जा रहा है इसको, ये पकड़े रहती हैं। इसका महत्व अभी हम लोग देखते हैं। तो ये तो हमारा ब्लड आ गया। अब जब ये पिचकता है तो होता क्या है, देखें, ये जो हमारा ऐसे जो सुपीरियर वेना केवा है, इसमें कोई वाल्व होती नहीं है, तो ये ब्लड तो भाई जब वाल्व नहीं है तो बाहर भी भाग सकता है, ये भी हो सकता है। और इसमें हमने आपको बताया था कि थिबेसियन वाल्व पाई जाती है, और यहां मैंने आपको बताया था यूस्टीशियन वाल्व पाई जाती है। इसमें और इसमें, यानी जो ये जो कोरोनरी आर्टरी, कोरोनरी जो वेन है, इसमें तो वाल्व है और इसमें तो वाल्व है, तो यहां तो कोई दिक्कत नहीं, तो बंद हो जाएंगे जब ये पिचकेगा तो। लेकिन ये तो इसमें तो वाल्व है नहीं, तो अगर ये पिचका और ये फिर ब्लड इधर बग गया तो इससे बचे, होता क्या है, ये बिल्कुल क्लोजली सटे होते हैं आरिकल के, और जैसे ही सटे होते हैं, जब ये बंद होता है, पिचकता है, तो ये इसी पे सटे होने के नाते ये भी बंद हो जाते हैं, और इस तरह से ये वाल्व खुल जाती है और ब्लड जो है हमारा आलिंद से नीले में प्रवेश कर जाता है। तो हमारे समझ से ये दाएं नीले की कहानी आप समझ गए कि हमारा ब्लड कैसे सुपीरियर वेना केवा, इंफीरियर वेना केवा और कोरोनरी वेन के माध्यम से हमारे दाएं आलिंद में जो डीऑक्सीनेटेड ब्लड आया है वो आलिंद में प्रवेश कर गया। तो ये आप समझ गए कि सिस्टोल हो रहा है किसका, आलिंद का। ठीक, अब देखें, अब हम चलते हैं बाएं आलिंद की तरफ। बाएं आलिंद में क्या होता है, आप जान रहे हो कि बाएं आलिंद में इसके अंदर भी ब्लड आता है, लेकिन वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है। और आप जान रहे हो कि ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड किससे आता है, पल्मोनरी, ये इधर से गई थी पल्मोनरी धमनी, और ये पल्मोनरी जो शिरा है, ये चूंकि हार्ट लंग से आ रही है, वो इसके अंदर ला रही है। तो चलिए भाई, ऑक्सीजनेटेड ब्लड इसके अंदर आ गया, अब ये भरने लगा, तो जब इसमें भर जाएगा तो ये भी तो सिस्टोल होगा। अब दाया हमारा आलिंद सिस्टोल हो गया, दाया आलिंद के सिस्टोल होने से वो नीले में ब्लड चला गया। अब बाया आलिंद जब हमारा सिस्टोल होगा तो ये ब्लड भी नीचे की ओर आएगा। तो बाएं में हमने आपको बताया था कि बाएं से बाइकस्पिड वाल्व ये यहाँ पे ओपन हो जाएंगे और ये ब्लड आ जाता है आसानी से। अब जब इसके अंदर ये ब्लड आ गया तो ये तो हमने देखा कि एट्रियम का सिस्टोल होना, चाहे वो राइट एट्रियम का हो या लेफ्ट एट्रियम का हो, इनके सिकुड़ने से हमारा ब्लड जो है इसके अंदर प्रवेश कर गया, नीले में ब्लड आ गया। इतनी बात समझ में आ गई आपके। अब जब ये ब्लड आ गया तो अब ये ब्लड इसी में तो रहेगा नहीं, अब इनकी तो सिस्टोल की कहानी भाई खत्म है, अब इनको आराम करना है। अब बारी आई है वेंट्रिकल के सिस्टोल की। अब देखिए वेंट्रिकल कैसे सिस्टोल करते हैं और किस तरह से ये ब्लड हमारा पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू हमारे लंग को जाता है, और किस तरह से ये सेमील्यूनर वाल्व और बाइकस्पिड वाल्व कैसे बंद होते हैं, और किस तरह की साउंड जो हमने आपको शुरू में बताया, लब और डब की कहानी बताया। अब आइए उसे समझते हैं, और कौन शार्पर है, कौन हाई पिच की है, कौन लो पिच की है, आइए अब हम लोग उसे समझते हैं। अब आइए देखते हैं, आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब देखिए सिस्टोल की कहानी राइट आरिकल की और लेफ्ट आरिकल की हो गई। अब हम लोग डायस्टोल की बात करेंगे। अब देखिए डायस्टोल में क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं, ये दाएं नीले की कहानी। दायां तो दायां नीले है, आप जान रहे हैं कि जब ये सिस्टोल होगा, मतलब इसका कंस्ट्रक्शन सिकुड़ना होगा, संकुचन होगा। सिस्टोल माने सिकुड़ना, याद कर लीजिएगा, और डायस्टोल का मतलब फैलना, डाइवर्जन होना। तो सिस्टोल होगा, सिकुड़ेगा और ये फैलेगा। तो यहां से देखें, जब ये प्रेशर इस पे क्रिएट होता है दाएं आलिंद के अंदर, जब इसका सिस्टोल होता है, संकुचन होता है, तो आप जानते हैं कि यह ब्लड जो है एक अयोटा के माध्यम से निकलता है। इस अयोटा का नाम है पल्मोनरी अयोटा, और ये पल्मोनरी अयोटा क्या करती है, ये लंग को चली जाती है, और ये दो पार्ट में जाकर के आगे बढ़ जाती है, एक लेफ्ट लंग को और एक
राइट लंग को। अब देखिए होता क्या है, इसके अंदर तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है भाई। तो जब ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जैसे ही ये प्रवाहित होता, यहां से प्रेशर क्रिएट होता है, तो अब सोचना है कि इसमें जो वाल्व है उसका क्या होगा और इसके अंदर जो सेमील्यूनर वाल्व है उसका क्या होगा। अगर आप सोचिए कि जब यहां से ये श्रिंकन सिकुड़ेगा, इसे पिचकारी को दबाया जाता है तो रंग बाहर निकलता है, ऐसे ही ये समझ लीजिए कि सिकुड़ रहा है, दबाया जा रहा है, तो अब ये ब्लड फ्लो होगा। तो ब्लड फ्लो होने के लिए अब क्या होगा, ये जो हमारा दाएं आलिंद में ट्राइकस्पिड जो वाल्व है वो बंद हो जाता है। और यही मैंने आपको बताया कि पैपिलरी मसल जो दाएं आलिंद का पापा है, यानी पैपिलरी मसल है, यहाँ पे इसको एक धागा लगा करके बांधे रहता है, जिसको हमने बताया था कि इसको कॉर्डे टेंडने कहते हैं। कॉर्डे टेंडनी, टेंडने, टेंडान का मतलब जानते हैं थ्रेड होता है, कॉर्ड का मतलब रस्सी होता है, कॉर्ड टेंडने, कॉर्ड टेंडने। ये कॉर्ड टेंडने यानी जब यहाँ से प्रेशर क्रिएट होता है तो वो ब्लड सीधे फिर वापस जो है दाएं आलिंद की तरफ ना भाग जाए, क्योंकि प्रेशर क्रिएट होगा तो ये जो एक वन वे जो डोर था वो ऐसे भी हो सकता है और हमारा डोर ओपन हो जाएगा, तो फिर ये क्या होगा, ब्लड जो है वापस चला जाएगा। तो इसीलिए अभी तक जो खुला हुआ था, जिसके बाद से ये आसानी से इसके वेंट्रिकल के अंदर आया था, अब ये बंद नहीं होगा तो ये रुधिर तो भाई ये पल्मोनरी आयोटा के माध्यम से लंग को नहीं जा पाएगा। इसीलिए जैसे ही ये हमारा दायां आलिंद, दायां नीलय संकुचित होता है, यानी इसमें सिस्टोल होता है, तो ये झटके के साथ ये जो ट्राइकस्पिड वाल्व है ये बंद हो जाते हैं और यही जो है यस1 साउंड उत्पन्न होता है। हार्ट का ये पहला साउंड है जो निकलता है लब, इसको याद कर लीजिए, रब, रब से। तो लब, लब का साउंड यहीं पे उत्पन्न होता है, यानी हम क्या देख रहे हैं कि वेंट्रिकल के सिकुड़ने से, और ये कैसा हो रहा है, सिस्टोल हो रहा है, यानी सिस्टोलिंग हो रही है, तो इसको हम सिस्टोलिक साउंड भी कहते हैं, याद रखिएगा, सिस्टोलिक, सिस्टोलिक साउंड। जो हमारा फर्स्ट साउंड है वो सिस्टोलिक साउंड है, यानी इसके सिकुड़ने से हमारा जो है ये जो ट्राइकस्पिड वाल्व हैं वो बंद होते हैं और इन्हीं के बंद होने से पहली साउंड जनरेट होती है जिसको हम लब से डिनोट करते हैं। अभी हम दोनों का अंतर भी देखेंगे। अब ये ब्लड क्या हुआ, सेमी ल्यूनर वाल्व अब ओपन हो जाते हैं। अभी आपने क्या देखा कि जब हमारा राइट वेंट्रिकल सिस्टोल हुआ है तो ट्राइकस्पिड वाल्व दाएं आलिंद के अंदर जो पाया जा रहा है वो बंद हो जाता है और बंद होने से ये पहली साउंड उत्पन्न होती है जिसे हम लब कहते हैं। अब देखिए जब ये बंद हो जाता है, अब ये ब्लड जो है पुनः आगे की तरफ बढ़ता चला जाता है और ये ब्लड कहाँ जाता है, पल्मोनरी आयोटा के माध्यम से राइट लंग को और लेफ्ट लंग को चला जाता है और वहां पे ब्लड जाकर के ऑक्सीजनेशन होता है, यानी इसमें ऑक्सीजन की मात्रा भर जाती है और ऑक्सीजनेटेड ब्लड प्योर हो जाता है। और यही प्योर ब्लड आप जानते हैं कि ये पल्मोनरी धमनी ही एक ऐसी धमनी है जिसके अंदर अशुद्ध रुधिर बहता है। अब यहां से आप जानते हैं कि पल्मोनरी वेन है वो उसको लेकर के आएगी और इसमें पहुंचा देगी। तो पहला साउंड आप समझ गए कि हमारा सिस्टोल हुआ वेंट्रिकल का और सिस्टोल के नाते लब नाम की साउंड निकली है। तो ये पल्मोनरी सर्कुलेशन के माध्यम से निकली है, तो इसे याद रखिएगा, पल्मोनरी सर्कुलेशन से या सिस्टोलिक साउंड ये उत्पन्न होगा पल्मोनरी सर्कुलेशन से, यानी दाएं आलिंद से। ये बात आप समझ गए। अब हम चलते हैं बाएं नीलय और आलिंद की तरफ। अब देखिए जब बाएं आलिंद के अंदर ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया है तो इसमें बाइकस्पिड वाल्व होता है, ये खुलता है और आलिंद के अंदर आलिंद से जब नीले में ब्लड आता है तो यह नीले भी फुलफिल हो जाता है और जब इसमें ब्लड की मात्रा बढ़ जाती है तो इसका आप जानते हैं दीवारों पे प्रेशर क्रिएट होगा और जब दीवारों पे प्रेशर क्रिएट होगा तो होगा क्या,
अब आप ध्यान से देखिएगा, ये होगा क्या, ये जो पैपिलरी मसल हैं, जो अब बाएं आलिंद के जो ये पापा हैं, जो कार्डियक टेंडन लगा लगा करके बाइकस्पिड वाल्व को रोकने की कोशिश कर रहे हैं, अब ये पैपिलरी मसल यहाँ भी लगी हुई है, कॉलमनर कार्ने यहाँ भी लगे हुए हैं। तो जब ये इसके अंदर ब्लड भरेगा तो ये फैलेंगे और ये रस्सी जो है टाइट हो जाएगी, जो कार्डियक टेंडन है, और इसको खींचे रहेगी। अब क्या होगा, जब हमारा बायां नीले में सिस्टोल होता है, तो आप जानते हो कि इस सिस्टोल के माध्यम से इसको हम सिस्टमिक सर्कुलेशन कहते हैं। और इस सिस्टमिक सर्कुलेशन में क्या होगा, ये बहुत बड़ी आयोटा से ब्लड अब जाना है उधर साइड में। अब देखिए कैसे ये जाएगा। अब ये ब्लड एक सिस्टोलिक साउंड रहा, S1 याद रखिएगा। अब दूसरा आप देखेंगे कि वेंट्रिकल से ही साउंड आ रहा है, वेंट्रिकल के ही सिस्टोल और डायस्टोल से। तो पहला जो साउंड होगा वो सिस्टोलिक साउंड होगा, और दूसरा अभी हम लोग देखेंगे वो डब की आवाज आएगी और डायस्टोलिक साउंड होगा। तो जब ये इसको सिकुड़ता है, सिस्टोल इसमें होता है, तो हमने देखा कि इधर चला गया। अब ये देखें, जब ये सिस्टोल होगा तो ये ब्लड जो है ऊपर की तरफ तेजी से भागता है आयोटा में और सिस्टमिक सर्कुलेशन के माध्यम से बॉडी के अंदर जाता है। तो ये तो काम हो गया, लेकिन अगर ये भी तो हो सकता है कि ये ब्लड जो ऊपर भाग करके गया है, ये ब्लड पुनः लौट भी सकता है, ये वापस भी आ सकता है। तो जिस ब्लड को इतनी मेहनत करके वेंट्रिकल ने पंप करके बॉडी के पार्ट में भेजना चाहा, और दाएं वेंट्रिकल ने इसको पंप करके ये पल्मोनरी आयोटा के माध्यम से लंग को भेजना चाहा, अगर ये थोड़ा भी इनका मान लीजिए सिस्टोल हो और थोड़ा सा ये फैलना चाहे, आराम करना चाहे, तो क्या होगा, ये ब्लड पुनः भाग के अंदर आ जाए, तो ये तो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा। जितनी मेहनत की गई इसको बाहर भेजने की, वापस आ गया। तो इसीलिए ब्लड वापस ना हो, एक पुनः जो है एक जो सेमी ल्यूनर वाल्व है, अब ये बंद हो जाते हैं। तो सेमी ल्यूनर वाल्व जैसे ही ब्लड फ्लो जाता है डायस्टोल की कंडीशन में, जैसे ही हमारा वेंट्रिकल जाता है, ये दोनों वेंट्रिकल जैसे ही डायस्टोल के कंडीशन में जाते हैं, तो ये जो सेमी ल्यूनर वाल्व जिसको हम लोग देखे थे कि ट्राइकस्पिड होते हैं, सिर्फ बाएं आलिंद के अंदर जो वाल्व पाया जाता है वही बाइकस्पिड होता है, नहीं तो सेमी ल्यूनर वाल्व और दाएं आलिंद के अंदर जो पाए जाने वाला वाल्व है, ये सब ट्राइकस्पिड होते हैं। ये बातें हमने आपको पिछले लेक्चर में बताई हैं। तो अब क्या होगा, अब ये वापस ना आए तो ये वाल्व भी बंद हो जाते हैं। तो इस तरह से एक सेकंड साउंड आती है। तो आप देख रहे हैं कि क्या हो रहा है, ये कब आ रही है आवाज, ये डायस्टोल पे आ रही है, यानी जब हमारा हार्ट फैल रहा है, यानी डायस्टोल हो रहा है, डाई हो रहा है एक तरह से, तो डायस्टोलिक साउंड, इसीलिए इसका नाम है सेकंड साउंड को हम कहते हैं डायस्टोलिक साउंड। याद रखिएगा, डायस्टोलिक साउंड। तो ये बात हमारे समझ से आप समझ गए। तो ये डायस्टोलिक साउंड है, सेकंड साउंड, और पहला साउंड हमारा क्या रहा, सिस्टोलिक साउंड रहा। तो आप जानते हैं कि जो पहला साउंड होता है, अब हम लोग देखते हैं कि सिस्टोलिक साउंड और डायस्टोलिक साउंड में अंतर क्या है। आइए देखते हैं। तो आपको पता चल गया कि जो सिस्टोलिक साउंड या डायस्टोलिक साउंड यानी लब और डब की जो आवाज आ रही है, वो वेंट्रिकल का कमाल नहीं, बल्कि वेंट्रिकल का है आरिकल का कमाल नहीं है, बल्कि वेंट्रिकल का कमाल है। एक जो है हमारा लब का जो साउंड आ रहा है, वो दाएं नीले के सिस्टोल से आ रहा है, और एक हमारा दाएं नीले के सिस्टोली से आ रहा है। सिस्टोल तो यहाँ दोनों में हो ही रहा है, यानी दायां बायां जो भी वो नीले हैं उनके सिस्टोल से आ रहा है। और एक साउंड हम लोग देखा कि जब ये सेकंड जो साउंड आ रहा है वो इनके डायस्टोल से आ रहा है। तो यानी वहां पे हम देख रहे हैं कि बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल्व के बंद होने से आया था सिस्टोलिक साउंड, और यहाँ हम क्या देख रहे हैं, ट्राइकस्पिड जो वाल्व है, यानी सेमी ल्यूनर वाल्व जिसको हम कह रहे हैं, चाहे वो पल्मोनरी आयोटा में हो और चाहे सिस्टमिक आयोटा में हो, उनके बंद होने से सेकंड साउंड निकल के आ रहा है। तो आइए थोड़ा सा अंतर हम देख लेते हैं लब के बारे में। लब एंड डब, लब एंड डब की आवाज आती है, तो लब को रब से याद करिएगा। तो देखें, यल फॉर लब, लार्ज, यल फॉर तो लब हो ही गया, लब की आवाज आएगी, और यल फॉर इसको लार्ज ड्यूरेशन याद करिएगा, लार्ज ड्यूरेशन, ये लंबा होगा, और ये होगा इसके
लार्ज ड्यूरेशन कह रहे सारी, लार्ज इसकी जो पिच होगी इसकी लार्ज होगी, पिच होगी इसकी लार्ज होगी, तो भाई साउंड इसकी डल आएगी, मतलब ये लो पिच की होती है, यानी एक तरह से कह लें आप कि लो पिच की होगी। यल से आप याद कर लीजिए, लो पिच की होगी ये, और लो पिच होगी तो आप जान रहे हो कि डल हो जाएगी, और इसका ड्यूरेशन जो है 0.1 की होती है, इसका 0.1 का होता है। तो ये रहा हमारा लब का साउंड, और इसको हम कहते हैं सिस्टोलिक साउंड भी कहते हैं, याद रखिएगा। तो वेंट्रिकल के सिस्टोल होने से, जो हमारा वेंट्रिकल सिस्टोल हुआ है, यानी ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व जब पहली बार बंद हुए हैं, यानी लेफ्ट ऑरिकल और लेफ्ट राइट ऑरिकल के अंदर जो वाल्व पाए गए बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड, उनके बंद होने से पहली साउंड निकल के आई है, और सिस्टोल होने से यानी वेंट्रिकल के सिस्टोल होने से ये आवाज निकल के आई है, तो इसे हम लोग कहते हैं लब की बात। और इसका ड्यूरेशन, आने का ड्यूरेशन थोड़ा कम होता है, आप जानते ही हो, कोई भी आएगा तो जल्दी आ जाएगा, और जाना है तो अपने मन से नहीं जा पाता है। तो डब की अब ध्यान देते हैं, अब देखें डब की जो आवाज होती है वो S2 कहलाती है, यानी सेकंड साउंड है। और चूंकि आप देख रहे हैं कि ये डब की बात है, और देख रहे हैं कि ये जो हमारा वेंट्रिकल डायस्टोल हो रहा है, तो इसीलिए डब निकल रहा है, डायस्टोल, ड से याद कर रखिएगा, डब से डायस्टोल याद रखिएगा, डायस्टोलिक साउंड, इसको हम सेकंड साउंड को डायस्टोलिक साउंड कहते हैं। इसका जो ड्यूरेशन होता है, यानी थोड़ा सा इससे बढ़ के होता है, यानी 0.15 सेकंड का होता है। दूसरी बात, इसकी जो पिच होती है, इसका जो है लो पिच का था, इसका हाई पिच होता है, हाई पिच, याद रखिएगा। तो जब हाई पिच होगा तो इसकी आवाज कैसी होगी भाई, PITCH। जब हाई पिच होगी तो आवाज कैसी हो जाएगी, शार्प हो जाएगी। तो ये सेकंड साउंड है। तो हमारे समझ से इसको आप समझ गए कि ये लब की आवाज कब आती है और डब की कब आवाज आती है। तो ये रहा सिस्टोलिक साउंड और डायस्टोलिक साउंड। तो इस तरह से अगर हम लोग ब्रीफ में देखें तो क्या हुआ, 4 घटनाएं हुई हमारे एट्रियम के अंदर ब्लड का भरना। इसमें दाएं में हम देख रहे हैं कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का भरना, बाएं में ऑक्सीजनेटेड ब्लड का भरना, फिर इनका नीले के अंदर प्रवेश करना और नीले से जो है उस ब्लड को पंप करना, जिसमें हम देख रहे हैं ये जो दायां नीला है वो पल्मोनरी एयोर्टा के थ्रू लंग को भेज रहा है ब्लड, और इसमें हम देख रहे हैं जो हमारा बायां है ये सिस्टमिक एयोर्टा के थ्रू पूरे बॉडी को ब्लड प्रवाहित कर रहा है। और हमारे ब्लड के अंदर हमारे हार्ट से ये डिफरेंट टाइप्स के साउंड आते हैं। तो हमने ब्रीफली इसको जो है लब, डब और इनके वाल और ये सारी मसल के बारे में समझाने की कोशिश की। मुझे उम्मीद है कि यह लेक्चर आपको काफ़ी पसंद आया होगा। आप इस चैनल पे अगर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। अगले पार्ट में हम लोग देखेंगे कि स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है और इसमें किस तरह की प्रॉब्लम क्रिएट होती हैं, ये सारी चीज़ें भी हम लोग जानेंगे। और एक बात और आपको ही बताता चलूं कि इसको जो ये लब और डब की जो साउंड होती है स्टेथोस्कोप के माध्यम से इसको मापा जाता है, कई बार पूछा गया है, इसे भी आप याद रखिएगा। धन्यवाद।